दोस्तों नमस्कार। आज हम आपको एक ऐसे सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं जो बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और सर्दी बुखार खांसी से उसे बचाए रखता है। पर दोस्तों पूरी जानकारी जानने से पहले सब्सक्राइब करें अपने यूट्यूब चैनल डियर आकाश जयकरण के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए। तो स्वागत है दोस्तों। आज हम बताएंगे बच्चों में उपयोग होने वाली एंटीबायोटिक दवा के बारे में। जिस दवा की बात हम करने जा रहे हैं दोस्तों उसका नाम है एलिनोनेस 50 सिरप। आप देख सकते हैं। इस दवा के कॉम्बिनेशन की बात करें तो यह सेफेक्जिन ओरल सस्पेंशन है। इसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में हम जानेंगे। विस्तृत रूप से हम जानेंगे यह दवा किन किन स्थितियों में उपयोग में लाया जाता है, इसके डोज, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं और अन्य कुछ ज़रूरी बातें। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए देखें। वीडियो पूरा देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको मिल सके और आप इसका लाभ ले सकें। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें जिससे कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको मिल सके। आप देख रहे हैं डियर आकाश जयकरण का यूट्यूब चैनल। चलिए यहाँ कुछ नई जानकारी करते हैं। सेफेक्जिन ओरल सस्पेंशन एलिनोसेप नाम से आप देख रहे हैं। यह सिरप बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम बुखार इसमें उपयोग किया जाता है। बच्चे को अगर फोड़ा फुंसी की दिक्कत हो रही तो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। यह दवा बड़ी ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाती है। दोस्तों हम बता देना चाहते हैं कि इस दवा का प्रयोग किसी बच्चे के स्पेशलिस्ट को दिखाकर ही इसका प्रयोग करें, खुद से ना करें। खुद से करना नहीं चाहिए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना ना भूलें, जिससे कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी ज़रूरतमंदों तक पहुंच सके और वो उसका लाभ ले सकें।